नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रशांत और आप लोग देख रहे हैं टेक रिक्वायर्ड। आज के इस वीडियो में हम यहां पर Redmi Note 6 Pro की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। इसके खास फीचर्स के बारे में भी आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को यहां पर बताने वाला हूं। तो कुछ इस तरह का बॉक्स हमें यहां पर मिलता है। यह है 4 GB रैम के साथ 64 GB का ब्लैक कलर वाला वेरिएंट। तो चलिए इसके रैपर्स को यहां से हटा देते हैं और इस बॉक्स को ओपन करते हैं। तो यह है Xiaomi का Redmi Note 6 Pro। कुछ इस तरह से मिलता है। इसके अंदर हमें एक छोटा सा बॉक्स मिलता है जिसमें सिलिकॉन कवर, वारंटी कार्ड और क्विक स्टार्ट गाइड मिलता है। यह है सिलिकॉन कवर जो कि हैंडसेट के एडिशनल सिक्योरिटी को प्रोवाइड करता है। और यह है सिम इंजेक्टर टूल ट्रैवल चार्जर जिसकी आउटपुट रेटिंग है 5 वोल्ट 2 एम्पियर। यह फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करेगा, इसके लिए अलग से चार्जर लेना पड़ेगा। और यह है USB to माइक्रो USB डेटा केबल। तो इस सिलिकॉन ट्रांसपेरेंट कवर को इसके ऊपर लगा के देखते हैं। कुछ इस तरह से बहुत ही बढ़िया हैंडसेट लगता है। इसके ऊपर इसके फीचर्स के बारे में लिखा है। यहाँ पर हमें 20+2 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा सेंसर मिलता है और 12+5 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सेंसर मिलता है। 19:9 एस्पेक्ट रेशियो के साथ आता है। चलिए इसके रैपर्स को यहाँ से हटा देते हैं। 6.26 इंच की फुल HD प्लस डिस्प्ले हमें यहाँ पर मिलती है। इसे भी यहाँ से रिमूव कर देते हैं। इसके बैक साइड में हमें मेटल मिलता है। चलिए इसको बूट करते हैं। यहां पर है ड्यूल रियर कैमरा सेंसर LED फ्लैश के साथ और यह है फिंगरप्रिंट स्कैनर और उसके बिल्कुल नीचे EMI की ब्रांडिंग। यहां पर है पावर ऑन ऑफ बटन और वॉल्यूम रॉकर्स, माइक्रो USB पोर्ट, स्पीकर वेंट और माइक्रोफोन। यहां पर है 3.5 mm ऑडियो जैक, IR सेंसर और सेकेंडरी माइक्रोफोन। और यह है हाइब्रिड सिम ट्रे। यह हैंडसेट EMI UI 9 के साथ आता है। चलिए इसके पूरे सेटिंग को यहां पर सेट कर देते हैं। इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक को अब यहां पर सेट करते हैं। ये सेट हो गया। अब यहां पर फेस अनलॉक को भी सेट करते हैं और ये यहां पर कुछ इस तरह से सेट हो गया। अब इसके सेटिंग में जाकर इसके अबाउट फोन में जाते हैं और देखते हैं इसमें हमें क्या क्या मिलता है। तो यहां पर इसके सारे फीचर्स के बारे में लिखा है। एंड्रॉइड वेरियो 8.1 मिलता है, 4 GB की रैम मिलती है, 64 GB की इनबिल्ट मेमोरी मिलती है और स्नैपड्रैगन 636 के साथ ये स्मार्टफोन हमें मिलता है। इसके डिस्प्ले को हम जैसे चाहे वैसे सेट कर सकते हैं। डिफॉल्ट, वार्म और कूल ऐसे 3 ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलते हैं। यहाँ पर हमें इनबिल्ट एप्स लॉक का ऑप्शन मिलता है जिसमें हम इसके एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हैं। इसमें कुछ इनबिल्ट एप्स मिलते हैं जिसे हम जब चाहे डिलीट कर सकते हैं। चलिए इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर को चेक करते हैं। ये लॉक किया, ये ओपन हो गया, लॉक किया, ओपन हो गया। तो बहुत ही एक्यूरेट यहाँ पर ये काम करता है और इसका फेस अनलॉक भी बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर काम करता है। ये देखिए यहाँ पर ये इस तरह से अनलॉक हो गया। ये स्मार्टफोन डुअल 4G LTE को सपोर्ट करता है। इसमें मैंने 2 जियो के सिम कार्ड डाले हैं। तो कुछ इस तरह से ये स्मार्टफोन डुअल 4G LTE को सपोर्ट करता है। इसका बैक साइड जो है वो मैट फिनिश के साथ आता है, इसलिए थंब इंप्रेशन यहाँ पर नजर आते हैं। और यहाँ पर है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास जो कि प्रोटेक्शन का काम करती है। इस स्मार्टफोन में डुअल एप्स का ऑप्शन मिलता है जिसके जरिए हम लोग इसमें डुअल एप्लीकेशन रन कर सकते हैं। इसमें 64 GB की इनबिल्ट मेमोरी मिलती है लेकिन 51.78 GB हम लोग यूज कर सकते हैं। इस हैंडसेट में हमें कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है जो कि बहुत ही अच्छी बात है और यहाँ पर हम इस तरह से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इस स्मार्टफोन की खासियत यह है कि यहाँ पर वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों एक साथ ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर हमें नॉच हाइड करने का ऑप्शन मिलता है।
हम जब चाहे इसके नॉच को हाइड कर सकते हैं और जब चाहे इनेबल भी कर सकते हैं। सेकंड स्पेस के ऑप्शन में हम यहाँ पर अपना पर्सनल डाटा अच्छी तरह से सेव कर सकते हैं। स्मार्टफोन के कैमरा सेक्शन में हमें बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पर हमें इमेज स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन मिलता है। हम इसके वीडियो क्वालिटी को भी सेट कर सकते हैं। तो आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर कैमरा सेटिंग में हमें कितने ऑप्शन मिलते हैं, जिसके जरिए हम लोग इसके कैमरास को बहुत अच्छी तरह से सेट कर सकते हैं। कैमरा सेक्शन में हमें यहाँ पर शॉर्ट वीडियोस, फोटो, पोर्ट्रेट मोड, स्क्वायर मोड, पैनोरामा मोड और मैनुअल मोड का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर हमें टाइम लैप्स और स्लो मोशन का ऑप्शन भी मिलता है। इसके फ्रंट और रियर कैमरा से मैंने कुछ फोटोज क्लिक किए हैं। अब देख सकते हैं मुझे यहाँ पर कितनी बढ़िया क्लियरिटी मिली है। इन फोटोज को मैंने लो लाइट में कैप्चर किया है। अब देख सकते हैं यहाँ पर डिटेलिंग कितनी क्लियर आई है। यहाँ पर बोके इफेक्ट कितना बढ़िया हमें देखने को मिलता है और यहाँ पर भी। और इसे भी मैंने लो लाइट में लिया है। 20+2 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा सेंसर हमें यहाँ पर मिलता है। तो यहाँ पर पिक्चर क्वालिटी जो है वो बहुत ही बढ़िया आती है, आप देख सकते हैं। ये सारे के सारे शॉट्स मैंने डुअल रियर कैमरा सेंसर से लिए हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर यह है 1x जूम, यह है 2x जूम। यहाँ पर बोके इफेक्ट बहुत ही बढ़िया मिला है। यहाँ पर बैकग्राउंड जो है वो बहुत ही अच्छी तरह से ब्लर हो जाता है। इसे मैंने फ्रंट कैमरा सेंसर से लिया है। ये नॉर्मल शॉट और यहां पर देखिए बैकग्राउंड कितनी अच्छी तरह से ब्लर हुआ है। तो बोके इफेक्ट बहुत ही बढ़िया मिलता है। इन सारे फोटोज को मैंने यहां पर डे लाइट में क्लिक किया है। डे लाइट में हमें यहां पर बहुत ही अच्छी क्लियरिटी देखने को मिलती है। इसे मैंने यहां पर जूम किया है, फिर भी क्लियरिटी अच्छी मिलती है। यहां मैंने पेड़ पर फोकस किया है, बोके इफेक्ट बहुत ही बढ़िया मिला। और ये कुछ पैनोरामा शॉट्स मैंने लिए हैं। आप देख सकते हैं यहां पर कितनी बढ़िया क्लियरिटी हमें मिलती है। और ये है लॉन्ग शॉट। स्मार्टफोन के कैमरास के जरिए हम स्लो मोशन भी शूट कर सकते हैं। तो यहां पर कितनी खूबसूरत स्लो मोशन हमें देखने को मिलती है, आप देख सकते हैं। और ये है टाइम लैप्स। तो बहुत ही बढ़िया टाइम लैप्स हमें यहां पर देखने को मिलता है। इस वीडियो को मैंने 1080p में शूट किया है। इसे डे लाइट में शूट किया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर डिटेलिंग कितनी अच्छी देखने को मिलती है, बहुत ही बढ़िया। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अपकमिंग स्मार्टफोन और टेक्नोलॉजी की अपडेट्स के बारे में ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं हमेशा अपने चैनल पर लेकर आता हूँ। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।